हमें घर में ही इतना डिसिप्लिन, बाबा एक मिनट देर हो जाए किसी बात और ये बहुत होते हैं वैसे, की ये बहुत वो होते हैं। घर में भी हमें ऐसे ही रखते थे जैसे हम किसी ना फोर्स में हैं। ऐसे ही होता है। अस्सलाम वालेकुम बड़ीज, वेलकम बैक टू आवर चैनल। दिस इज सज्जाद एंड मोहम्मद नईम उस्मान। तो गाइस कैसे हैं सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, मजे में होंगे। तो गाइस आज जो हम वीडियो देखने जा रहे हैं नईम भाई, वो है जी कैडेट कॉलेज है बांग्लादेश का, फौज धारत ऐसे इसका नाम है, मैं गलत प्रोनाउंस कर दूँ तो सॉरी। तो फौज धारत कैडेट कॉलेज, तो इसकी सबसे पहले आपको लोकेशन बता देते हैं कि ये कहाँ पर है। ये चिटागोंग सिटी है, हाँ बांग्लादेश का चिटागोंग सिटी है, तो वहाँ पर है। तो आपको इसकी एग्जैक्ट लोकेशन अगर आपने देखनी है तो अभी स्क्रीन के ऊपर आपको दिखा देते हैं अपने दोस्तों को जिनको नहीं पता। तो आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा होगा कि ये जो रेड लगा हुआ है साइन, तो ये यहाँ पर है जी चिटागोंग सिटी में। ये देखिएगा, जूम कर रहा हूँ मैं। नहीं भाई समझ लग रही है किधर है? ये देखो, ये है फौज धारत कैडेट कॉलेज। फौज धारत कॉलेजिएट स्कूल भी है और पोस्ट ऑफिस भी है इधर, एंड एग्जैक्टली इस जगह पे है ये ना, ये एफएफसी परेड ग्राउंड भी है इधर। हाँ ये मतलब सारा ये इसी के अंडर आ रहा है तकरीबन, है ना। एफएफसी जामे मस्जिद, एफसीसी सॉरी, एफएफसी नहीं, हमारे इधर एफएफसी है तो मैं एफएफसी बोल दिया, एफसीसी सॉरी, एफसीसी परेड ग्राउंड भी है। और ओके तो गाइस स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो वीडियो देखते हैं पहले के वीडियो क्या है, करते हैं बात। ओरिजिनल लिंक इन डिस्क्रिप्शन, तो अगर कोई देखना चाहता है तो वहां से देख सकता है। बिल्कुल। स्कूल फॉर लीडर्स इन द मेकिंग, फौज धारत कैडेट कॉलेज। Deeds, not as the early morning sun winks above the hills at Fort Zerhad in Chittagong, Fort Zerhad Cadet College comes to life with the sound of the bugle. This calls the cadets to wake up for the morning drill. The sound of silence in the PT exercises is pierced by the drone of the Dhaka Chittagong Express train passing over the college boundary. As the rising sun breaks daylight over the college's sprawling campus, the Eton of Bangladesh comes to life. The whole array of day-long activities becomes the drama of dreams that cadets pursue. FCC. ये फौज धारत कैडेट कॉलेज ही बनता है ना, शॉर्ट फॉर्म। पाकिस्तान कैडेट कॉलेज saw the light of the day in the mid-50s when General Ayub Khan dreamed of setting up a training school as a stable for recruiting officers from East Pakistan for Pakistan's armed forces. Lieutenant Colonel William Morris Brown became its first principal, handpicked by Ayub Khan himself. The college's journey into the future and history began with the motto, Deeds, not words. The first batch of the college started classes on 28 April 1958. Yani General Ayub Khan ke daur mein is daur ka first history. A rigorous process of selection is followed to choose the best students in the country for admissions to this college. 50 cadets are selected each year for class 7 to spend 6 years of strict regimen and routine up to class 12. The college's objective is to turn these young boys into men of the world with character and integrity. This is achieved through pursuit of both intellectual and physical routines day in and day out. During the academic year, all 300 cadets, they are inspired with the college motto, Deeds Not Words, very much in their heart. We have meticulously prepared daily schedule for the cadets. To ensure the good mental and physical health, we have facilities available for games, sports and physical training. Managed and administered by the Bangladesh Army through the Cadet College governing body, the principal, adjutant, medical officer and drill staff are appointed from the Bangladesh Armed Forces. National curriculum is followed for academics in English medium.
physical education of drills, parades, athletics, and games and sports complete the whole process. After passing 6 years of my cadet life, I have decided to join Bangladesh Army, and it is my future plan. Supported by the teaching staff and a host of auxiliary personnel, the goal of this school is to inspire the cadets to be achievers in all walks of life. A host of the students aspire for joining the Bangladesh Armed Forces. Sprawling over 184 acres for physical education, Fauzer Hutt Cadet College has a host of football, rugby and hockey fields. In addition, there are cricket ground and basketball, volleyball, tennis and squash courts. These are complemented by a boxing arena, an obstacle course, a canoeing cup rowing lake, a swimming pool, shooting range and a gymnasium. Intellectual pursuits of regular studies and evening preps are facilitated by a rich library. Physics, chemistry and biology laboratories, a wood and metal workshop, and an auditorium for debates, drama, speech and cultural performances. The houses have their own wallpapers, current affairs, audio-video displays, and gardening competitions. Dormitory facilities are distributed into four houses: Ravindra House, formerly Babur House; Nozrul House, formerly Shah Jahan House; Fazlul Haq House, formerly Ayub House; and Shahidullah House, formerly Akbar House. Each of these houses accommodates. अब यूब का भी रखा गया और फजलुल हक का भी हाउस रखा गया. बहुत डिसिप्लिन सिखाते हैं इधर, बहुत डिसिप्लिन होता है, मतलब हर चीज आपको इधर इन्हीं के कॉलेजेस में सिखाई जाती है. वेरी गुड यार, ये चीज बहुत अच्छी है, मतलब बिस्मिल्लाह से स्टार्ट करवाना. Fauzer Hutt Cadet College in its 56 years has been able to create leaders in all walks of life who have served both Bangladesh and the international community with great success. I joined the Cadet College to have a prosperous and better life. This is the main thing which inspired me to join the Cadet College. I tried my level best to keep the good atmosphere in the academic arena. In the Cadet College, we do a lot of extracurricular activities. This give us a huge outlook of the knowledge and become a perfect human being. Recently, we have taken a step to reintroduce the affiliation program with the British public school, that is Duke of York's Royal Military School. The cadets are known as the Fauzians, and we also maintain an association where the old Fauzians are even taken care after the graduation. And Fauzians are really proud to be a real Fauzian. Six years of a serenading lifestyle in a serene environment is capped with a canvas of experiences in discipline, hardship, sadness and happiness, of joys in celebrating a life that is rich in legacy and tradition. Each day of these 6 long years begins with the resolve and commitment to complete the journey's end, to be a man of the world. The atmosphere and environment of the college inspires cadets to create an individual saga of achievements. Days of rigorous discipline and routine duties come to a close with lights out. Hardships are forgotten in the dark of the night as dreams take over the college students to make the most of this excellent school. An epic journey of life into the cold, hard world after leaving the alma mater brings back only fond memories and cherished dreams achieved at this unique institution. Fauzians coming out of this school are motivated to forge ahead to a glorious end in their lives. For the boys of this great school, it is always Fauzer Hutt forever. ये होता है डिसिप्लिन.
मेहरबानी सर, थैंक यू, आपका बहुत बहुत हैव अ टी। मतलब शुरू से जिसका नहीं भाई ड्रीम होता है ना कि मैंने आर्मी ऑफिसर बनना है, मैंने मिलिट्री में जाना है, तो वीडियो ख़त्म हो गया। तो मतलब वो उसके लिए कैडेट कॉलेज, ये जो कॉलेजेस होते हैं वो बेस्ट होते हैं, मतलब क्योंकि उनके साथ साथ प्रैक्टिसेस और उनको डिसिप्लिन हर चीज़ यहाँ से, हाँ बिल्कुल यहाँ से वो उनको सीखने को मिल जाता है। और एक चीज़ है कि अब देखो इधर हमारे होता है कि जब कोई मतलब पोस्ट आती हैं आर्मी के लिए या फौज के लिए, तो जो मतलब हम जैसे अभी हमने कैडेट नहीं किया, कैडेट से नहीं पढ़े, लेकिन जब हम जाएंगे ना तो जो उनकी ट्रेनिंग्स होगी ना मुश्किल होगी, तो वो बैंड बजा देती हैं बंदे की। तो बहुत कम लोग हैं जो टिकते हैं वहाँ पे ट्रेनिंग के दौरान, और बहुत से लोग बहुत भाग जाते हैं, हाँ बहुत से लोग भाग आते हैं जो पढ़ेगा ही कैडेट से, तो उन्होंने तो बनना ही है ना, उनका तो, उनका तो मतलब पर्पज ही एक है कि हमने मतलब आर्मी में जाना है। तो गाइस ये हमने देखा है जी, और ये अयूब के दौर में, यानी कि अयूब खान के दौर में स्टार्ट हुआ था 1958 आई थी, हाँ 1958 में। तो नईम भाई क्या आपको इधर बताते चलें कि जो फादर हैं, जो हमारे अंकल थे, तो वो आर्मी में थे, यस आर्मी ऑफिसर थे। तो इनसे पूछते हैं क्योंकि नईम भाई ज़्यादा बेटर जानते होंगे हमसे। बिल्कुल नहीं भाई, बिल्कुल वो तो हमें घर में ही इतना डिसिप्लिन, बाबा एक मिनट देर हो जाए किसी बात में, ये बहुत ये घर में भी हमें ऐसे ही रखते थे जैसे हम किसी ना फोर्स में ऐसे ही होता है। मेरा मामू है एयरफोर्स में, ठीक है, वो पता है क्या उनका मतलब डिसिप्लिन ऐसी है कि हाँ 9 बजे पहुँचना है ना, तो भाई जान आपने 9 बजे टाइम अगर दिया हुआ तो आपने 9:01 नहीं होने देना, यही। और मामू क्लास लगा देते हैं कि आपको शर्म नहीं आती, ये वो टाइम 9 बजे का देखे आप 9:02, मामू जी 2 मिनट हुए, मामू 2 मिनट लेट है। अरे भाई 2 मिनट क्यों लेट हो, मतलब डिसिप्लिन वो ऐसा उनको सिखाया जाता है ऐसा कि आपने पहुंचना है, बिल्कुल जो टाइम दिया उस पे पहुंचना है आपने। और फ्रेंड मेरी मेरी विश है कि जो मेरा बेटा है वो अपने ग्रैंडफादर पे जाए, मतलब वो भी आर्मी ऑफिसर बने इंशाल्लाह। और उन उसको तुम आरिज, आरिज नाम है जी उसका, और उसको नहीं भाई जब अभी तो छोटा है, लेकिन कोशिश करना कि उसको कैडेट फर्स्ट ईयर से ले, नहीं अभी से उसको ना आर्मी पब्लिक जो स्कूल है ना, कोशिश करो कि उसमें उसको एडमिट करवाओ स्टार्ट से, फिर उसका जो फ्यूचर है वो उसी के हिसाब से बनेगा। और वो इंशाल्लाह फिर वो जैसे वो उसकी तैयारी ऐसे कर देंगे कि आपको फिर जब मतलब पोस्ट्स आएंगी ना, तो उसके लिए आप तो डायरेक्ट समझ लो के हो गए, आप हो गए उसकी में, उसको फिर टेंशन नहीं होगी किसी किस्म की। ओके ओके गाइस, तो चाय आ चुकी है, तो अगर तो जिन दोस्तों ने हमारे साथ चाय पीनी है तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं, तो आ जाए चाय पिए आपकी खिदमत मदारत। वो अभिनंदन वाली चाय नहीं आपको पिलानी, आप हमारे दोस्त हैं आए आपको चाय पिलाते हैं, और जो दोस्त पाकिस्तान आएंगे तो लाजमी आए यार, बांग्लादेश से स्पेशली मैं रिक्वेस्ट करता हूँ अपने दोस्तों को कि अगर कोई भी जो हमें दोस्त हमारा सब्सक्राइबर हमें देखता है, आप कभी भी पाकिस्तान आते हो, किसी का भी कोई टूर होता है किसी भी मतलब तरीके से, कोई काम के सिलसिले में या वैसे एज आप टूरिस्ट आ रहे हो, तो लाजमी हमसे रब्ता कीजिएगा, अपने भाइयों को पूरा प्रोटोकॉल देंगे, आपको घुमाएंगे, आपकी खिदमत अच्छे तरीके से खिदमत करेंगे, तो लाजमी बता कर आइएगा, ये रिक्वेस्ट है। और अगर कोई ना बता कर आया और वापस जाके, एक हमारा कोई दोस्त था बीच में ना सब्सक्राइबर था, उसने कमेंट किया कि मैं ना लास्ट मंथ हो के आया हूँ पाकिस्तान से, तो मुझे यार इतना आया, मैंने कहा यार आप पाकिस्तान आए हो और आपने मतलब वो ब्रिटिश था, मतलब बांग्लादेशी ब्रिटिश बांग्लादेशी था, तो मैंने कहा यार आप पाकिस्तान आए हो आपने रब्ता नहीं किया, वो कहता यार मेरे माइंड में नहीं रहा ना, तो मैंने कहा नहीं यार ये तो गलत बात है, आप इधर आए हो और होके चले भी गए हो तो आपने बताया नहीं, तो ये गलत बात है, तो आपको बताना चाहिए था। तो गाइस जो भी आए वो लाजमी मुझे इन्फॉर्म करके, हम लोगों को इन्फॉर्म करके आइए, बिल्कुल। तो अब चाहते हैं आपसे इजाज़त, चाय पीनी है तो आ जाए, अल्हम्दुलिल्लाह रेडी है, बिल्कुल बिल्कुल। और अब बाय बाय, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आप लोगों से यार, चाय ठंडी हो रही है हमारी, वो तो पी रहे हैं। ओके बाय बाय, टाटा।